सो हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो में जो रिएक्शन है वो सिद्धू मूसेवाला के गाने का है। सो जैसे कि इस गाने का नाम है अटैच और म्यूजिक वीडियो है ये, और सिद्धू मूसेवाला के साथ साथ इस गाने में है स्टील बैंजल और फीट क्या है रीडो ने। तो जैसे कि सुनने में ऐसे आया है कि ये गाने में जो है सिद्धू मूसेवाला खुद ही है, यानी कि वो इस गाने को जो है शूट करके गए हैं। तो हमें जो है फाइनली सिद्धू मूसेवाला, सिद्धू पाजी जो है देखने को मिलेंगे। सो एक्साइटमेंट है कि हाँ कि सिद्धू पाजी जो है इस गाने के अंदर देखने को मिलेंगे। सो गाने को पहले चेकआउट करते हैं कि गाने के अंदर क्या कुछ है, और गाने का नाम जिस तरह से अटैच्ड है तो गाने में क्या कुछ सुनने को मिल सकता है। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो इससे पहले एक बात और बता दूं कि ये गाना जो है वो लीक भी हो गया था, ये सुनने में आया था कि गाना लीक भी हो गया था, और फिर जो है ये गाने को रिलीज किया है, तो वीडियो में रिलीज किया है। मे बी ये ऑडियो में हो गया होगा, इतना तो मुझे नहीं पता नहीं, बट जितनी इन्फॉर्मेशन है उतनी मैं आपको भी बता रही हूँ। तो गाने स्टार्ट कर लेते हैं। ढीला पापा कद करा मैच तेरे ना, पता नहीं क्यों जमा हुई अटैच तेरे ना, पता नहीं तू मैनू ओदा देखे आ जा नहीं, फिर लाइफ वाला जोड़ दू मैं बैच तेरे ना। जिंदगी च केस ऐसे फ्यू होंदे ने, वे फोटो तेरी ते हजार मेरे व्यू होंदे ने, ਸੁਪਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਜੋ ਗਰੀਬ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਰੀਅਲ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ ਦੂਰ ਇੰਨੇ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਫੀਲਿੰਗਾਂ ਕਿਉਂ ਕਰੀ ਜਾਵਾਂ ਕੈਚ ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਜਾਵਾਂ ਹੋਈ ਅਟੈਚ ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਉਦਾਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਫਿਰਾਂ ਲਾਈਫ ਵਾਲਾ ਜੋੜ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬੈਚ ਤੇਰੇ ਨਾਲ। Yeah, I see you with your new man, and he's not what I'm on. You had a trend set and now your man's all copy and done. Why you still chasing me? Just stop it, like my profit is long. They say you never really know what you got till it's gone. Now I'm gone, babe, between the streets and music, Fredo always has a long day. You want me, but you stress me, can't you see it was the wrong way? I blocked your number, wanna hear from me, then let this song play. I know you hope I change my mind one day. I'm still up on the one way, with my niggas know it's gunplay. I lost a lot of what I love, so losing you is cool. Usually it's the gels or the usage of a tool, but still there's no way I could let these girls come use me as a fool. And I'm still selling crap, they know, been doing it since school. And I know these hoes don't love me, it's usually the jewels. Yo, where was you when I was with them screws up in the wall? Man, I knew I'd be somebody, had to prove it to them all. कदे कदे करदा तू हाइड लगदा, कदे मैनू करदा तू गाइड लगदा, कदे मैनू लगे वे तू मेरा ही होना, कदे मैनू सब वन साइड लगदा, नित जुड़ती ते हुनिया करैश तेरे ना, पता नहीं क्यों जामा हुई अटैच तेरे ना, पता नहीं तू मैनू ओदा देखे आ जा नहीं, फिर लाइफ वाला जोड़ नू मैं बैच तेरे ना। मैनू बस तेरे चोरिया ने खा लिया, एक पासे मेरी करदे नहीं सुनदे, दूजा तू भी ना सुने सिद्धू मूसे वालिया, जिंदगी मुका लूं वे मैं खिंच तेरे ना, पता नहीं क्यों जामा हुई अटैच तेरे ना, पता नहीं तू मैनू ओदा देखिया जा नहीं, फिर लाइफ वाला जोन नू मैं बैच तेरे ना। ਮੇਰੇ ਲਈ ਰਿਸ਼ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੋਇਲ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਮੇਰੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਦੇ ਭਰਾ ਅਤੇ ਦੋਸਤ ਹੀ ਜੋੜਿਆ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਉਹ ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਵਾਂਗੂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਰਤਦੇ ਹੈ ਨਾ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੈਂਗਲਸ ਹੋਣੀ ਨੇ, ਬੈਂਗਲਸ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਵਾਂਗੂ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਘੈਂਟ ਬੰਦਾ, ਦਿਲ ਦਾ ਹੀਰਾ ਬੰਦਾ, ਡੈਟਸ ਵਾਈ ਆਮ ਵਰਕਿੰਗ ਵਿਦ ਹਿਮ ਹੈ ਨਾ।
ਯੂਕੇ ਦਾ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਬਾਅਦ 'ਚ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਉਹ ਚੰਗਾ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੈ ਨਾ। ਉਹਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਉਹਦੇ ਮੰਮਾ ਪਾਪਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸੰਸਕਾਰ ਸਾਰਾ ਕੁਛ, ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਵਧੀਆ। ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਇਟ ਇਜ਼। ਮੈਨੂੰ ਜੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਟਰ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮੈਟਰ ਕਰਦੀਆਂ ਡਾਲੀ। ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵਧੀਆ, ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਹੁੰਦੇ ਵਾ ਫੱਕ ਅਬਾਊਟ ਐਨੀਬਾਡੀ। इतने टाइम बाद जो है ऐसे सिद्धू पाजी को देखा है ना वीडियो में, तो एक बोल सकते हैं कि एक्साइटमेंट भी थी, खुशी भी थी, वो दुख भी था, और हर सारे जो मोमेंट्स होते हैं ना एक इमोशन के और सारे सब तरह के जो मोमेंट्स होते हैं वो सभी सिद्धू पाजी को देखकर आ गए। तो एक होता है कि ऐसा बंदा जिसको इतने टाइम बाद सब याद करते हैं और सब देखना भी पसंद करते हैं, और कहते हैं ना एक अगर वो लाइव आ जाए या लाइव दिख जाए तो बात क्या होगी, क्योंकि अब काफ़ी टाइम से जो है हमने सिद्धू पाजी को देखा भी नहीं है, और ये वीडियो जो है वो खुद शूट करके गया है। तो अब जब उनको देखा तो भाई जो सारी इमोशन वो सब उनको देखकर फील हो रहे थे। सो गाना स्टार्ट हुआ लड़की की साइड से जो कि सिद्धू पाजी ने गाया है, कि पता नहीं कि तेरे नाल जो है वो अटैचमेंट क्यों होने लग रही है, और ये एक जैसे कि टाइटल नेम था अटैच्ड, तो वो अटैच्ड क्यों होने लग रहा है तेरे साथ। तो वो एक फीलिंग जो है यहाँ पर सिद्धू पाजी अपने लिरिक्स के थ्रू लड़की की एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो वो चीज़ जो है गाने को जो है एक फीलिंग वाली बना रही है। कभी तो मुझे हाइड करता है, कभी तो मुझे गाइड करता है, कभी लगता है तो मेरा है, और कभी जो है वन साइड लगता है। तो इस तरह के जो लिरिक्स हैं यहाँ पर सिद्धू पाजी लेकर आए हैं, तो वो जो लिरिक्स थे वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। और एक वही बात है कि अपनी फीलिंग को जिस तरह से वो लड़की की फीलिंग को इस गाने के अंदर एक्सप्लेन कर रहे थे वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। साथ ही साथ सिद्धू पाजी को इस तरह से देखा है काफ़ी टाइम बाद वीडियो में, जैसे कि मैंने आपको बोला, और लास्ट में जो भी सिद्धू पाजी ने अपनी मन की बात बोली है, जिस तरह से उनका नेचर है, जो उन्होंने जो भी कुछ बोला है, वो चीज़ जो है सुनकर एक ऐसा लगा कि हाँ वही वो जो है एक बोलते हैं ना प्योर हार्ट वाले पर्सन है, और लेजेंड है भाई, रियली लेजेंड है। सो एक होता है ना कि ऐसा बंदा, ऐसा इंसान जो इतने टाइम हो गया उसको गया हुआ और लोग जो है उनको अभी तक याद करते हैं, तो यही तो एक ट्रू फीलिंग होती है, ट्रू लव होता है, जो कि फैंस का भी सिद्धू पाजी के लिए है। सो गाइज ये था मेरा रिएक्शन, और मुझे ये गाना जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, काफ़ी मज़ा आया इस गाने को सुनकर, और उससे भी ज़्यादा देखकर सिद्धू पाजी को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। सो ये था मेरा रिएक्शन, और आप बताइए आपको मेरा रिएक्शन कैसा लगा। जब तक के लिए मैं मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन टेक केयर।